رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، أوصيكم نفسي بتقوى الله. وقال علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام، إن هذه القلوب تمل كما تمل الأبدان، فابتغوا لها ظرائف الحكمة. اس پہلے خطبے میں سب سے پہلے اپنے نفس اور آپ سب کو اللہ کے تقوی کی طرف دعوت دیتے ہوئے، اس لیے کہ اللہ کا تقوی اختیار کرنا یعنی اللہ کے نظام اور سسٹم کو اختیار کرنا ہے. تقوی اور اس کے معنی اور مفہوم پہ گفتگو ہو چکی ہے تفصیلاً. ایک مفہوم یہ ہے کہ انسان کو آتش جہنم سے بچاتا. اللہ کا نظام انسان کو آتش جہنم سے بچاتا ہے، جہنم کی آگ سے بچاتا ہے. عذاب الہی کو لے کے اگر گفتگو کی جائے تو ایک تفصیلی گفتگو ہے کہ جس میں صرف جہنم کی آگ نہیں ہے، جہنم کی آگ بعنوان مثال ایک چیز پیش کی جاتی ہے، ورنہ عذاب الہی میں بہت ساری چیزیں ہیں جو جہنم کی آگ کے علاوہ ہیں. ساتھ میں وہ افراد کی جن کے ہاں اللہ کی معرفت ہو، اگر مثلا مولا کائنات سے ہم درس لیں دعائے کمائل میں شبہ جمعہ، تو وہاں تو مولا کائنات کہتے ہیں کہ پالنے والے ہم تیری فرقت پہ کیسے صبر کر سکتے ہیں. تو یہ تو وہ عذاب ہے کہ جو دنیا میں ہی ہے، جب ہم کوئی غلط کام کریں گے، نظام پروردگار کے خلاف جائیں گے تو اللہ ہم سے ناراض ہوگا. یہ جدائی ہے ہماری اللہ کی، انسانوں کی جدائی اور اللہ کی جدائی میں فرق ہے نا. انسان جدا ہوتا ہے تو دور چلے جاتے ہیں، اللہ کے ہاں جسم والا مسئلہ نہیں ہے، ناراضگی ہوتی ہے. ناراضگی پروردگار بہت سارے عذاب کا سبب ہے. لہذا تقوی الہی یعنی عذاب آتش جہنم سے بچنا، نظام پہ عمل کرنا یعنی اپنے آپ کو آتش جہنم سے بچانا. دنیا میں بہت سارے نظام ہیں جو لوگوں نے پیش کیا. ہم لوگ کبھی جو ہمارا کلچر کہتا ہے اس نظام کو اپناتے ہیں، کبھی باپ دادا کے نظام کو اپناتے ہیں، کبھی اپنے آس پاس کے ماحول کے نظام کو اپناتے ہیں. آج یوروپین کلچر ہمارے اوپر غالب آتا جا رہا ہے، ویسٹرن کلچر. بعض اوقات ہم لوگ مروت کی بنیاد پہ کہ فلاں کیا کہے گا، فلاں ایک نظام بن جاتا ہے اس کو اپناتے ہیں، اور عموماً جو سسٹم بنایا ہے وہ سسٹم کیا، ان ساری چیزوں سے مل کے. اور درواقع انسان کو جہاں پہ ایسا لگتا ہے کہ اس میں فائدہ ہے اس نظام کو اپناتا ہے، اس کو فائدہ سمجھ کے. درواقع یہ جتنا بھی اس طرح کے حالات کو ملا کے جو نظام بنتا ہے، یہ کوئی نظام نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے نزدیک دین صرف اور صرف اسلام. قرآن مجید کی آیت شریفہ ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ان الدین عند اللہ الاسلام. تو باقی جتنی چیزیں ان میں سے کوئی دین نہیں ہے کہ جس کو ہم بنوانے دین استعمال کریں، اور جو بھی ہم کر رہے ہیں دین
जो भी हम कह रहे हैं ये हमारा दीन है, हम जो कह रहे हैं वो हमारा दीन है। लिहाजा वो दीन कौन सा अपनाना है? इलाही दीन इस्लाम है, इस्लाम के अलावा कोई और नहीं। बाकी लोगों का बनाया हुआ दीन, खूब लोगों का कल्चर, लोगों के हालात, लोगों की फला फला। दूसरी चीज़ कि किस बुनियाद पे इंसान इन चीज़ों को अपनाता है, खूब उसको लगता है कि इसमें फ़ायदा है। ये गलत फहमी है इंसान की, अगर ये गलत फहमी दूर हो जाए तो अच्छी खासी बेदीनी दूर हो जाएगी। लगता है कि मसलन फ़िलहाल यहाँ पर झूठ बोल लो फ़ायदा हो जाएगा, फ़िलहाल यहाँ पर मसलन गीबत कर लो फ़ायदा हो जाएगा, फ़िलहाल यहाँ पर फलां खिलाफ काम कर लो फ़ायदा हो जाएगा, है ना। ये फ़ायदे ही सोच के इंसान इन कामों को करता है। दुनिया भी जब किसी गुनाह को पेश करती है तो वो उसके फ़ायदों के साथ पेश करती है कि ये करो तो उसमें ये फ़ायदा है, ये फ़ायदा है, ये फ़ायदा है, ये फ़ायदा है। वाकई ये गलत फहमी है हमारी। गुनाह में कभी भी फ़ायदा मुमकिन ही नहीं है, या तो वो झूठ है या गलत तरीके से बयान किया गया है। ज़ाहिर है कि इस मुख्तसर से उसमें हम उन चीज़ों के फ़लसफ़े को नहीं बयान कर सकते, लेकिन उस पर अलग से बात हो सकती है, मिंबर पे भी, मिंबर से हट के भी, कि हम लोग डिस्कस करें कि मसलन किन चीज़ों में कैसा फ़ायदा है, कल्चर के एतबार से, इंसान की रोज़मर्रा की ज़िंदगी के एतबार से। तो वो फ़ायदा अगर ये तय हो जाए कि नहीं है और निज़ाम परवरदिगार में ही फ़ायदा है, तो बहुत से मुश्किल हल हो जाएंगे और लोग बहुत आसानी से अल्लाह के निज़ाम और अल्लाह के तकवे को अपना लेंगे। ये जब हम अल्लाह के निज़ाम को अपनाएंगे तो ये निज़ाम चूँकि अल्लाह का बनाया हुआ है, लिहाजा ये नहीं हो सकता कि इंसान अल्लाह के निज़ाम पे अमल करे और खुदा न खास्ता जहन्नम में जाए। तो रोज़े महशर में अल्लाह पालने वाले, तेरा ही निज़ाम था, हमने तेरे निज़ाम पे अमल किया, अभी इस निज़ाम पे तो अजाब नहीं होगा, बल्कि इस निज़ाम पे अल्लाह खुश होगा, अल्लाह हमसे राज़ी होगा, अल्लाह हमको इनाम देगा। सबसे बड़ा, जैसे वहाँ पे हमने अर्ज़ किया कि अल्लाह की नाराज़गी खुद एक अजाब है, सबसे बड़ा इनाम हमारे लिए ये है कि हमारा अल्लाह हमसे खुश हो जाए और राज़ी हो जाए। कुरान मजीद की आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, रिज़वानु मिनल्लाहि अकबर, अल्लाह की ज़रा सी रज़ा कायनात की सबसे बड़ी चीज़ है। ये सारी चीज़ें ज़िमनन हैं, जन्नत, सलसबील, कौसर, फलां फलां फलां। फिर उसके बाद बहुत सारे लोग दुनिया में इबादतें करते हैं इस इरादे से, इस नियत से कि अल्लाह खुश हो तो मसलन रिस्क में इजाफ़ा, फलां फलां फलां। वो जब अल्लाह खुश होगा तो जो कुछ हमको समझेगा कि हम उसके मुस्तहक हैं, हमको उसकी ज़रूरत है, तो वो ख़ुद हमको अता करेगा। और अल्लाह खुश हो जाए फिर ज़िमनन अगर हम मांग लें तो ज़ाहिर है कि अल्लाह हमको अता करेगा, लेकिन इसमें से कोई चीज़ मकसद और हदफ़ नहीं बन सकती। ये निज़ाम है कि जो हमको दरवाक़े तखवे परवरदिगार तक पहुंचाता है। और इसके बाद अमीरुल मोमिनीन मौलाए मुत्तकियान हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम का ये कलमा कि जिसमें इमाम इरशाद फरमाते हैं, इन्ना हाज़िहिल क़ुलूबा तमल्लु कमा तमल्लुल अबदान, इंसान के ये दिल जो है, इंसान का दिल, ये उसी तरीके से इनमें थकान हो जाती है, थोड़ा सा जैसे होता नहीं कि बदन, जिस तरीके से इंसान का बदन थकता है वैसे इंसान के ये दिल थकते हैं। जब इंसान ज़्यादा काम करता है तो बदन के एतबार से थकान महसूस होती है, वैसे ही दिल के एतबार से भी इंसान में थकान महसूस होती है। फ़तगुला ज़राइफ़ल हिकमा, जब ऐसा हो तो उनको तुम, ये जो दिल में थकान महसूस हो या जिसे हम लोग आमतौर से अपनी ज़बान में कहते हैं ज़हनी थकान महसूस हो, तो उसके लिए तुम लतीफ़ तरीन हिकमतों को फराहम करो। हिकमत, ज़हनी एतबार से जब थकान हो तो उस थकान को दूर करने के लिए लतीफ़ तरीन हिकमत, लतीफ़ तरीन जो हिकमतें हैं कि जो इंसान के ज़हन को थकान से निकालती हैं, खुश करती हैं, उनको फराहम करो। दरवाक़े जब इंसान के अंदर ज़हनी थकान होती है तो अगर इंसान को थोड़ा सा खुशी हासिल हो तो वो ज़हनी थकान उसकी चली जाती है। ये ज़हनी थकान का, बदन थकता है तो उसके दूसरे तकाजे होते हैं। इमाम यहाँ पे अपने इस कलाम में बताना चाहते हैं कि खुशी के हासिल करने का तरीक़ा क्या है, ये बहुत अहम मसला है। बाज़ औक़ात हम लोग जब खुशी को मनाते हैं किसी, या खुश होते हैं तो बाउंड्री को क्रॉस कर जाते हैं,
जो हमारे लिए बाउंड्री बनाई गई है, जो हमारे लिए हद बनाई गई है, उसको क्रॉस करके आगे निकल जाते हैं, खुश है, चलता है। अच्छा, खुद ही से कानून ही बना लेते, खुशी में चलता है इतना। अब आज तो मसलन खुशी की तारीख है, आज तो खुशी का दिन है, आज तो फला प्रोग्राम है, तो थोड़ा बहुत चलता है, खुद ही से कानून बना लेते हैं, खुद ही से फॉलो कर लेते हैं, उसी को जायज़ समझ लेते हैं। इमाम ने अपने इस हकीमाना गुफ्तार में जो लोगों के रूह और जिस्म दोनों की खस्तगी और यानी दोनों की थकान और उसके दूर करने का तरीका है, उससे मुतालिक गुफ्तगू की। तो हकीकत यह है कि जिस तरीके से इंसान का जिस्म थकता है, वैसे इंसान की रूह भी थकती है। अब ये अलग बात है कि जिस्म अलग तरह के कामों के नतीजे में थकता है, रूह अलग तरह के कामों के नतीजे में थकती है। क्यों ऐसा होता है, थकान क्यों होती है? क्योंकि हमारे अंदर जो एनर्जी है, जो हमारे अंदर ताकत है, वो महदूद है। लिहाजा जब हम काम करते हैं और वो ताकत की लिमिट तक पहुँचते हैं, तो हमको थकान महसूस होती है, चाहे वो जिस्मानी ताकत हो चाहे जहनी ताकत हो। यही वजह है कि आप देखें, अगर जिस्मानी एतबार से आदमी की प्रैक्टिस नहीं होती है, तो हो सकता है कि आधा घंटा एक घंटा काम करे और थक जाए, और बाज़ लोग चार घंटा काम करके नहीं थकते। जहनी एतबार से भी हो सकता है कि आदमी 10-15 मिनट आधा घंटा काम करे, थक जाए। बाज़ लोग जो है वो 4-5 घंटा काम करें, नहीं थके। तो ये इंसान की जो उसके अंदर एनर्जी है, उसके हिसाब से होता है कि कितनी तवानाई, कितनी एनर्जी है। जब वो ख़त्म के नज़दीक होती है, तो इंसान के अंदर थकान महसूस होती है। तो उसका तरीका क्या है? मोबाइल की बैटरी के तरीके से उसको चार्ज किया जाए, उसके चार्ज करने का तरीका है। और इस्लाम ने बहुत सी चीज़ों को चार्ज करने के लिए कहा। जिस्म थक जाए उसको चार्ज करें, ज़हनी एतबार से थकान हो तो उसको चार्ज करें। सबसे ज़्यादा जो ताकीद की गई है वो दीन के एतबार से। कुछ चीज़ें आहिस्ता आहिस्ता पुरानी हो जाती हैं, इंसान ये जुमे के खुतबे का फ़लसफ़ा, इसमें तकवा या इसमें जो मुसलमानों के मसालेह और उनसे मुतालिक जो मफासिद, जो उससे मुतालिक गुफ्तगू है, ये सारी चीज़ें दरवाक़ी ये है कि इंसान चार्ज होता रहे, अपने आप को चार्ज करता रहे। तो जो चीज़ें कमरंग हो गई हैं, जो चीज़ें थोड़ा सा कमज़ोर पड़ गई हैं, उनको मजबूत कर ले, उसको कवी कर ले। तो बहरहाल जो एक ताकत होती है इंसान के अंदर, जो एक इंसान के अंदर एनर्जी होती है, जब वो एनर्जी कम होने लगती है, तो उसको चार्ज करने की ज़रूरत होती है। लिहाजा जिस तरीके से जिस्म की एनर्जी कम होती है, तो इंसान को ज़रूरत है कि थोड़ा सा आराम कर ले, थोड़ा इस तरह की चीज़ें, एनर्जी बढ़ाने के लिए इंसान एक्सरसाइज करता है, वर्जिश करता है। इसी तरीके से जहन के लिए भी है, जब इंसान काम करता है तो वो थकता है, उसको बढ़ाने के लिए जहनी एक्सरसाइज भी है। दुनिया इस चीज़ को कि कायल हो चुकी है कि जहनी एक्सरसाइज है, और काफ़ी पहले से कायल है। वो चीज़ें पेश भी की जाती हैं बच्चों के लिए, या ख़ास करके जो औरतें प्रेगनेंट होती हैं उनके लिए कहा जाता है कि जहनी एक्सरसाइज करें, ये सारे इस तरह की चीज़ें करें, उसका बच्चे पे असर पड़ता है, ये एक अलग चीज़ है। तो बहरहाल, तो जब इंसान की रूह थकती है, जहनी एतबार से इंसान थकता है, तो ऐसी चीज़ होती है कि जो इंसान को खुशी बख्शे, जिससे इंसान खुश हो, उस खुशी की बुनियाद पे इंसान की थकान उतरती है। कुछ चीज़ें हैं जो वक्ती एतबार से थकान उतारती हैं, कुछ चीज़ें हैं कि जो थोड़ा सा लॉन्ग टर्म की थकान को उतारती हैं, इसमें भी अलग अलग। इसको इस्लाम की ज़बान में, या यूँ कहा जाए कि उर्दू ज़बान में, तफरीह कहते हैं। तफरीह थोड़ा सा लफ्ज़ नहीं मालूम आपके यहाँ किस हद तक इस्तेमाल है, बाज़ जगहों पर बदनाम है लफ्ज़। तफरीह का मतलब कि कुछ भी कर ले इंसान हंसी के लिए, ऐसा नहीं है। तफरीह फराह से है, अरबी का लफ्ज़ है ये, फराह से। फराह के माने होते हैं खुशी, तफरीह यानी खुश करना। लेकिन खुश करने के भी शरायत है, वो आगे बाज़ रवायात भी हम आपकी खिदमत में पेश करेंगे। खुश करने के भी बाज़ शरायत है। तफरीह के लिए यानी अपने आप को खुश करने के लिए जिस तरीके से जिस्म के लिए अलग अलग चीज़ें हैं, वैसे रूह के लिए अलग अलग तरीक़े। बाज़ मसलन मौक़ों पर इंसान एक छोटा सा जोक सुन लेता है या सुना देता है, खुशी हो जाती है ना, एक हंसी आती है, तो उससे थोड़ी बहुत थकान निकल जाती है। बाज़ औक़ात मसलन इंसान थोड़ा सा मजाक कर लेता है, बाज़ औक़ात शेर वगैरह से इंसान की थकान निकल जाती है, चूँकि वो बहरहाल वो एक अंदाज़ ऐसा होता है कि जहन को अच्छा लगता है। कुछ कहानी किस्से वाक़ियात इन चीज़ों से, ये ऐसी चीज़ें हैं कि जो इंसान को थकान से दूर करते हैं, उसको खुश करते हैं। जब इंसान थकान से दूर होता है, तो अब ज़्यादा इखलास के साथ अल्लाह की इताअत, इबादत, इन सारी चीज़ों की तरफ आता है। आप देखें कि स्कूल में भी
जब बच्चे जाते हैं पढ़ने के लिए, तो बीच में थोड़ा सा उनको वक्फ़ा दिया जाता है, थोड़ा सा खेलें कूदें, टिफ़िन विफिन भी जो है वो खा लें। तो ये जो थोड़ा सा वक्फ़ा दिया जाता है, इसमें वो अपने आप को खुश कर लेते हैं। तो सुबह से 2 घंटे 3 घंटे जो उन्होंने पढ़ाई की है, थक गए हैं, तो ये आधे घंटे में उनकी थकान निकल जाती है, और फिर उसके बाद अपने आप को आमादा करके दोबारा फिर आते हैं। हत्ता न ये कि 3 घंटे का फासला, अभी मसलन लॉकडाउन में बच्चा आराम से घर में बैठ के पढ़ता था ऑनलाइन, लेकिन थक जाता था। स्कूल में उसको इतनी बोरियत नहीं होती थी, इसलिए कि 2 पीरियड के बीच में भी जो 5 मिनट टाइम मिलता था बच्चों को, और आपस में थोड़ा सा हंसी मजाक कर लेते थे, तो उससे वो 40 मिनट या 1 घंटे की थकान उनकी निकल जाती थी, जो जहनी थकान है। ये थकान जब निकल गई, दोबारा उसने अपने आप को आमादा कर लिया कि अब हम फिर से इस चीज़ को हासिल कर सकते हैं। तो ये जो तरीक़े हैं, ये सारे वो तरीक़े हैं कि इंसान को थकान से बाहर निकाले। थकान से मुतालिक इसीलिए मसलन सफ़र में होता है, उमूमन थकान ज़्यादा होती है, तो सफ़र की मुनासिबत से है, लेकिन बहरहाल हर जगह पे है कि सफ़र के आदाब में है कि इंसान आपस में मजाक करें। लेकिन ये जितनी चीज़ें हैं, तफरीह, मजाक, ये जितनी भी चीज़ें हैं, इन सारी चीज़ों को एक लिमिट तक बयान किया गया है। यहाँ पे हम आपके सामने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल का एक हिस्सा पेश करें। इसको अशआर की शक्ल में भी मरहूम अल्लामा तबातबाई ने पेश किया है। ये रसूल का कौल है कि रसूल फरमाते हैं कि 6 चीज़ें हैं कि जो इंसान की शख्सियत की निशानी है। उनमें से 3 चीज़ें वो हैं कि जब इंसान नॉर्मली अपने वतन में हो, हज़र में, 3 चीज़ें वो हैं कि जब इंसान सफ़र में हो। सफ़र में जो 3 चीज़ें हैं कि जो इंसान के शख्सियत की निशानी है, इंसान की जो शख्सियत की निशानी है, बड़ी चीज़ है कि हमारी शख्सियत की निशानी क्या है। पहली चीज़ ये कि वो जो भी ज़्यादा सफ़र लेके, यानी सामान जो लेके गया है सफ़र के लिए, उस सामान को अपने साथियों पे खर्च करें, उनको दे। क्योंकि सफ़र में इंसान को खौफ होता है ना, पता नहीं कब ख़त्म हो जाए, क्या हो, कैसे हालात हो, तो आदमी चाहता है थोड़ा बचा के रखें ताकि आगे काम। तो ये मालूम होता है कि कितना इसके अंदर फिदाकारी, क़ुरबानी का जज्बा है, अपने ज़्यादा सफ़र को दूसरों के ऊपर खर्च करें। दूसरी चीज़, अच्छा अखलाक, अच्छे अखलाक से लोगों से पेश आए। तीसरी चीज़, ऐसा मजाक कि जिसमें मासीयत परवरदिगार ना हो, अल्लाह की मासीयत, मासीयत यानी गुनाह, अल्लाह का गुनाह ना हो। दरवाक़े तफरी का जो फ़लसफ़ा है वो यही है, ऐसी तफरी कि जिसमें अल्लाह का गुनाह ना हो। जो खुशी में हम खुश होते हैं, खुश होने के बाद ऐसा करते हैं जिससे हमारा नफ्स खुश हो, हम अपने आप को खुश करें, ये एक समाजी मौजू है कि आमतौर से समाज में राइज है और बहुत प्रैक्टिकली एतबार से आए दिन और उमूमन हमारे सामने पेश आता है। वो ये कि जब हम खुशी हासिल करें तो हमारी खुशी की लिमिट क्या है, जब हम खुश हों तो खुश होने में जो हम करते हैं उसकी लिमिट क्या है, हद क्या है, अल्लाह की मासीयत तक ना पहुंचने पाए, उससे पहले पहले जो कर सकते हैं। लिहाजा इसीलिए मजाक के लिए जो हमको शर्त बताई गई है, जो मजाक के लिए हमको एक लिमिट बताई गई है, उसमें यह कि 2 चीज़ें ना होनी चाहिए मजाक में। एक ये कि अल्लाह की मासीयत ना हो, दूसरे किसी की तौहीन ना हो। सामने अगर कोई है तो उसकी बेइज्जती ना हो, और पीठ पीछे अगर किसी के मजाक कर रहे हैं तो उसकी बेइज्जती ना हो या उसकी तौहीन ना हो। ना अल्लाह की मासीयत हो, ना किसी की तौहीन हो। अभी और बात है कि हम किसी की तौहीन करेंगे तो वो भी अल्लाह की मासीयत। इन 2 चीज़ों से हट के इंसान मजाक करे, वो मजाक जायज़ हदूद में होगा, इंसान को मसलन खुश होगा। लिहाजा हम अपनी खुशी के लिए ना शरीयत को कुर्बान कर सकते हैं, ना किसी की इज्जत को हम कुर्बान कर सकते हैं, ना किसी की आबरू को कुर्बान कर सकते हैं। इन चीज़ों से हट के इंसान खुशी को हासिल करे और खुश हो के इन चीज़ों को। एक छोटी सी रवायत है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में, एक अरबी रसूल की खिदमत में आया और आने के बाद उसने रसूल की खिदमत में एक हदिया पेश किया। उजाहिर से बात हदिया था, रसूल ने हदिया कबूल किया और बैठा रहा। फिर उसके थोड़ी देर बाद वो कहता है कि रसूल, जो हमने हदिया दिया है इसकी कीमत हमको दे दीजिए। तो जाहिर सी बात है कि अब कोई हदिया दे के कीमत मांगे, वो अरबी था बेचारा, इतना ज़ाहिर समझदार नहीं था, तो हंसे लोग और लोगों के लिए एक तफरीह का बाइस हो गया।
लगा रवायत में कि जब रसूल कभी थोड़ा सा नाराज़ होते थे और थोड़ा इस तरह से उनकी हालत होती थी, तो वो उस अरबी को याद करते थे, कहाँ है वो अरबी, काश कोई उस अरबी को हमारे पास लाता कि जो हमारे लिए मसलन जो है हमको खुश कर सकता। बहरहाल गुफ्तगू को यहाँ पे ख़त्म करें कि इंसान असल जो इस गुफ्तगू का मकसद है, पहला ये कि इंसान जब भी थकान महसूस हो तो अपने आप को सरेहाल करे, यानी अपने आप को पहले जैसा करे। जब इंसान अपनी इस थकान को निकाल लेगा तो जो भी काम करेगा वो दिल लगा के करेगा, काम में क्वालिटी होगी। तफरी क्यों है? इससे पहले किसी मुनासिबत पे हमने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया था एक रवायत की इंसान अपने वक्त को चार हिस्सों में बांटे, है ना, याद है? देखें बहुत से लोग, उनमें से जो चौथा हिस्सा था वो ये कि जायज़ और हलाल चीज़ों से लज्जत उठाए। ये इसलिए था कि जो बाकी तीन काम हैं उसके लिए अपने आप को आमादा कर सके। वही फ़लसफ़ा यहाँ पे, ये इसलिए ज़रूरी है, इसका खुद अपना कोई मुस्तकिल मकसद नहीं है, ये इसलिए ज़रूरी है कि इसकी वजह से हम मकसद तक पहुँच सकते हैं, हमारे काम में क्वालिटी पैदा होगी। थके थके आ रहे हैं, परेशान हाल, नमाज में भी खड़े होंगे तो शायद उतना खुशू खुशू ना, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि नमाज़ छोड़ के मजाक करना शुरू कर दें, नहीं, एक छोटा मोटा कुछ थोड़ा सा अपने आप को फ्रेश किया और आके नमाज़ पढ़ी तो निस्बतन क्वालिटी में फ़र्क हो जाएगा। हमारे जवान पढ़ने के लिए बैठ रहे हैं, थके हुए हैं दिल नहीं, थोड़ा सा एक 5-10 मिनट अपने आप को खुश करें, फिर उसके बाद पढ़ने के लिए बैठे हैं तो उनके अंदर एक क्वालिटी पैदा होगी। ऑफिस का काम है, बिज़नेस का काम है, कोई भी इस तरह का काम है, फ़िक्र है, गौर व फ़िक्र है, इंसान अपने आप को ज़हनी एतबार से थकान से बाहर निकाल ले। और इसीलिए होता है कि कुछ दिनों की लंबी थकान के बाद फिर ये 5-10 मिनट से काम ही चलता है, फिर उसको थोड़ा सा एक आध दो दिन की तफरी या एक आध हफ्ते की। इसीलिए आप देखें कि बहुत सारी कंपनीज़ अपने एम्प्लॉयज़ के लिए ये इसरार करती हैं कि आप मसलन साल में एक मरतबा दो मरतबा एक लंबी छुट्टी पर जाएँ फैमिली के साथ, ताकि आप अपने आप को थकान से बाहर निकाल लें। क्योंकि वो इसलिए नहीं कि जाएँ, इसलिए कि जब आप वहाँ से लौटेंगे तो हमारे काम की क्वालिटी बेहतर हो जाएगी, ये दुनिया इस चीज़ को एक्सेप्ट करी। एक दूसरी चीज़ ये कि जब भी हम अपने आप को खुश करना चाहें, तफरीह करें, तो ये दायरा हमें जहन में होना चाहिए कि हम हराम की हद तक नहीं जा सकते, किसी की आबरू से हम नहीं खेल सकते, किसी की हुरमत किसी की इज्जत से नहीं खेल सकते। जितनी भी तफरीह है, जितनी भी इंसान की खुशहाली के असबाब हैं, जो भी वसीला जो भी चीज़ है, उसका दायरा हलाल के दायरे में, हलाल के दायरे को हम क्रॉस नहीं कर सकते। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इन्ना अतैनाकल कौसर फसल लिरब्बिका वन्हर इन्ना शानियका हुवल अबतर। رب اعوذ بك من همزات الشياطين واعوذ بك رب يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعمه العدون ولا يؤدي حقه المجتهدون اللهم صل وسلم على صاحب الدعوة النبوية اللهم صل على محمد وصولة الحيدرية اللهم صل على محمد والعصمة الفاطمية اللهم صل على محمد والحلم الحسنية اللهم صل على محمد والشجاعة الحسينية اللهم والعبادة السجادية اللهم صل على محمد وآل محمد والآثار الباقية اللهم صل على محمد وآل محمد والمأثر الجعفرية اللهم صل على محمد وآل محمد والعلوم الكاظمية اللهم صل على محمد وآل محمد ورضاء رضوية اللهم صل على محمد وآل محمد والجود التقوية اللهم صل على محمد وآل محمد
والنقاوة النقوية والهيبة العسكرية والغيبة الإلهية ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، اس دوسرے خطبے میں ایک بار پھر اپنے نفس اور آپ سب کو اللہ کے تقوی کی تاکید کرتے ہوئے اس ہفتے کے مناسبات میں سب سے اہم جو مذہبی مناسبت ہے وہ آج کی شب ولادت با سعادت مہدی موعود، دنیا کے کمزور لوگوں کی امید، عدل الہی اور نظام پروردگار کو قائم کرنے والی ذات امام زمانہ اور جل تعالیٰ فرجہ الشریف کی ولادت با سعادت کی شب ہے. امام کے لیے ہمیں حکم دیا گیا ہے کہ امام کے معرفت کو حاصل کریں، پہچانیں، اس لیے کہ قرآن یہ کہتا ہے کہ روز محشر سارے لوگ اپنے امام کے ساتھ بلائے جائیں گے، دعوت دی جائے گی. یہ جو سارے لوگ اپنے امام کے ساتھ بلائے جائیں گے وہ کون سے امام ہیں؟ ایکچولی امام کہتے کس کو ہیں؟ امام کے معنی کیا؟ امام یعنی آگے چلنے والا. پیش نماز میں بھی امام کہتے، امام جماعت، امام یعنی وہ جو کہ آگے آگے چلنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ آگے چل رہا ہے ہم پیچھے سے غائب، تو آگے نہیں ہوا نا، ہم تو کہیں اور گئے. جو ہمارے آگے ہے وہ ہمارا امام. امام یعنی جس کو ہم فالو کریں وہ ہمارا امام، جس کو لیڈر بھی کہہ سکتے ہیں، قائد بھی کہہ سکتے ہیں. باقی دنیا میں جو امام کے مسائل ہیں وہ کسی خاص جہد کے لیے، جیسے امام جماعت، یہ جماعت کا امام ہے، فلاں امام امام. لیکن جو 12 امام ہیں یہ مطلقاً امام ہے، معصوم امام ہے، ہر چیز میں ہمارے امام ہیں. لہذا جس امام کو ہم پہچانیں گے ہی نہیں اس کو فالو کیسے کر سکتے؟ اس پر غور کیجئے گا کہ ہم کتنا اپنے امام کو پہچانتے ہیں. ایک دوسری بات یہ کہ ہم مثال کے طور پہ جیسے مولا کائنات کے زمانے میں، دوسرے ائمہ کے زمانے میں، آج ہم اپنے 12 اماموں کو کہتے ہیں کہ امام ہیں، لیکن جب عملی اعتبار سے ہم کام کرتے ہیں تو فالو کسی اور کو کر رہے ہیں. صحیح معنوں میں ہمارا امام کون ہے؟ بولے صحیح معنوں میں جس کو ہم کہہ رہے ہیں کہ ہمارا امام ہے وہ امام ہے، یا جس کو ہمارا عمل فالو کر رہا ہے وہ ہمارا امام ہے؟ اب ظاہر سی بات ہے کہ عمل ثابت کر رہا ہے کہ یہ امام ہے. ایک آدمی آ کے کہے کہ مثلا جو ہے وہ ہم فلاں امام کی امامت میں اور ان کی قیادت میں نماز پڑھ رہے ہیں، ان کی اقتداء میں، لیکن جب آپ دیکھیں گے کہ اس کے رکوع و سجدے الگ الگ ہیں اور ٹیلی نہیں کر رہے ہیں تو آپ کہہ دیں گے نہیں یہ کہہ رہا ہے لیکن پڑھ نہیں رہا ہے نا. یہ سامنے کی چیز ہے، دو چار کی چیز ہے، انسان دیکھے گا سمجھ میں آ جائے گا. ہم لاکھ کہیں کہ ہمارا امام امام ہے، مولا کائنات ہمارے امام ہے، 12 امام ہمارے امام ہیں، لیکن ہمارا عمل دیکھ کے تیسرا آدمی طے کر لے گا کہ ان کے امام ہیں کہ نہیں، یہ طے ہو جائے گا کہ کون ہمارا امام ہے. تو اگر ہم فالو نہیں کر رہے ہیں تو ہماری زبان کہہ رہی ہے کہ ہمارے امام ہیں، عمل اس کی گواہی نہیں دے پا رہا. اور ایکچولی ہمارا امام وہ ہے کہ جس کی عمل گواہی دے رہا ہے. اب ہم سوچیں کہ فالو کس کو کرتے ہیں. جب یہ طے ہوا کہ امام وہ ہے جس کو ہم فالو کر رہے ہیں تو کس کو کہہ رہے ہیں فالو؟ یورپ کو، ویسٹرن کلچر کو، ایکٹرز کو، کس کو ہم فالو کر رہے ہیں؟ جس کو فالو کر رہے ہیں عملی اعتبار سے وہ ہمارا امام. اب یہاں پہ آ کے سوچیں کہ قیامت کے دن جب انسان کو اس کے امام کے ساتھ بلایا جائے گا، کس امام کے ساتھ بلایا جائے گا؟ جس کے لیے ہم نے زبانی دعویٰ کیا ہے اس کے ساتھ، یا جس کے لیے عملی ہم نے دعویٰ کیا ہے اس کے ساتھ؟ ہمارا حشر و نشر کس کے ساتھ ہوگا؟
ये तो नहीं हो सकता ना कि हमने अमल किसी और के साथ किया हो, हश्र नश्र हमारा इमाम अली के साथ हो सकता है? नहीं हो सकता है, मुमकिन नहीं है। लिहाजा आज की शब हम अपने वक्त के इमाम को बउनवान इमाम इस तरीके से फॉलो करें कि मौला, जाहिर बात फिर वही उसके लिए मारफत शर्त है कि मौला हम आपकी सीरत को ज़्यादा से ज़्यादा पहचानेंगे और उसको अपनी अमली ज़िंदगी में उतारने की कोशिश करेंगे। ये नुक्ता अगर हम तवज्जो कर लें तो हमारे दरमियान, हत्ता ये तो हमने बनवाने मिसाल कहा कल्चर और फलां चीज़, मज़हबी एतबार से भी वो रविश वो चीज़ें हमारे यहाँ दिन ब दिन दाखिल होती जा रही हैं कि जिनकी अइम्मा ने मजम्मत की है या जिन शख्सियात की अइम्मा ने मजम्मत की है उनकी रविश दाखिल होती जा रही है। जाहिर सी बात है कि जब हम उनकी रविश पे बनवाने मजहब चलेंगे तो रोज़े महशर फिर किसके साथ जाएंगे? अमल तो उनका कर रहे हैं ना, उन्हीं के साथ जाएंगे। लिहाजा ये अहम तारीख है, अलबत्ता इसके कुछ अमाल भी हैं चूँकि आज इसकी शब है, लिहाजा यहाँ पर जिक्र किए दे रहे हैं। आज की रात गुस्ल मुस्तहब है और मुस्तहब है कि आज की रात, देखें इस्लाम में रात में जागना बहुत अहम मसला है, इस्लाम ने इजाज़त नहीं दी है कि आप रात भर जागें, सिवाय ये कि मखसूस कामों के लिए रात भर जागने के लिए कहा गया है और उसके लिए फिर जो है वो बड़े अहतमाम से इस रवायात जिक्र करती हैं। लिहाजा आज की रात उन रातों में से है कि जिसमें रात भर जागना मुस्तहब है, लेकिन दुआ और इस्तग़फार के साथ, इस्तग़फार करें, दुआएँ पढ़ें, इन चीज़ों के साथ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़्यारत मुस्तहब, कुछ दुआएं हैं इस शब में वो मुस्तहब हैं, दुआए कुमैल मुस्तहब है आज की शब में, तस्बीहात अरबा 100 मरतबा मुस्तहब है, इशा के बाद एक नमाज है जो 2 रकात है वो मुस्तहब है, और अलबत्ता 4 रकात है 2-2 रकात करके, फिर उसके बाद जो है वो एक और नमाज है कि जो 100 रकात है वो मुस्तहब है। ये कुछ आमाल है कि जो आज के शब के हैं, इन आमाल के साथ इंसान अगर जागे तो ये मुस्तहब है। आइए इसके बाद हमारे दरमियान से एक बहुत अजीम शख्सियत आयतुल्लाह अलवी गुरगानी का इंतकाल हो गया है, बहुत अजीम शख्सियत थी इल्मी एतबार से, फ़िक्री एतबार से, बड़े खिदमात इनके रहे हैं। वक्त चूँकि बहुत महदूद बचा है लिहाजा हम बहुत ज़्यादा तफसील में बाकी चीज़ों पर गुफ्तगू नहीं कर सकते, हम इनके इंतकाल पर तसलियत और ताज़ियत अर्ज़ करते हैं। ये आलम इस्लाम का एक खला है वाकई कि जो इनके इंतकाल से पैदा हुआ है। गुज़िश्ता हफ्ते सऊदी अरबिया ने सज़ा और फांसी के नाम पर एक मरतबा फिर अच्छी खासी तादाद में शियों को कत्ल किया है, दरवाक़े ये एक तरह का टेरर है और दरवाक़े सऊदी अरबिया पूरी तरीके से आतंकवादी ममालिक से वाबस्ता है, अमेरिका और इसराइल से, लिहाजा दिन ब दिन उसके आतंकवाद में इजाफ़ा होता जा रहा है, उसके जुल्म और मजालिम में इजाफ़ा होता जा रहा है। लेकिन जुल्म कभी छिपता नहीं है और जुल्म कभी इंसान को पनपने नहीं देता है, ये बात बार बार हमने अर्ज़ की है कि हुकूमत कुफ्र के साथ चल सकती है, जुल्म के साथ नहीं चल सकती है। जिन आकाओं पे तकिया करके सऊदी इतने बड़े पैमाने पे जुल्म कर रहा है, आज उनकी ताकत दिन ब दिन कमज़ोर होती जा रही है, ये तो वाबस्ता है, वाबस्ता मतलब यानी किसी पे डिपेंड। तो मिसाल के तौर पे होता नहीं, एक बड़ा सा पेड़ है, उस पेड़ पे किसी बेल को आपने चढ़ा दिया तो जब पेड़ ही कट के गिर जाएगा तो बेल थोड़ी खड़ी रहेगी, ये तो उसके साथ खुद ही गिर जाएगी। तो ये सऊदी वगैरह ममालिक का अपना कोई मुस्तकिल वजूद नहीं है, अपनी कोई हैसियत नहीं है, ये ग़ुलाम है और उस ग़ुलामी में इन कामों को अंजाम दे रहे हैं, इसकी सख्त मजम्मत करते हैं। सऊदी अरबिया की जहाँ पे इस्लाम के निज़ाम, इस्लाम की सबसे ज़्यादा अमनियत होनी चाहिए, आज वही मुल्क मुसलमानों के लिए सबसे ज़्यादा ख़तरनाक साबित हो रहा है। उसकी वजह यही है कि जो उसका सही मज़हब है वो खुल के सामने आ रहा है। अभी तक लोग नहीं समझते थे इसलिए कि दूसरे एतबार से वो मसलन इतने नारे बुलंद करता था, लेकिन अभी जो उसने अपने हराम को राइज कर दिया है तो अब इसके बाद क्लियर हो गया कि मसलन उसका रास्ता ऐन यजीदी रास्ता है और उसमें सऊदी के रास्ते में कोई फ़र्क नहीं है। हत्ता अभी
خود ظاہراً کل کی بات ہے کہ اس نے یمن پہ پھر بمباری کی اور کافی لوگوں کو قتل کیا. تو اپنے انٹرنل معاملات میں بھی قتل عام, ملک سے باہر بھی قتل عام. تو اب اس کے بعد پھر اس کی کیا حیثیت ہے اور کس جگہ جا رہا ہے, یہ چیزیں ایک دم کلیئر. ہمارے ملک میں دو چیزیں ہیں, جلدی سے ہم دونوں پہ گفتگو کر لیں. ایک تو مسئلہ حجاب کو لے کے جو فیصلہ آیا ہے, ظاہر سی بات ہے کہ کورٹ کی اپنی ایک رسپیکٹ ہوتی ہے, اس کا ایک احترام ہے, وہ اپنا احترام باقی ہے. لیکن جس بنیاد پہ یہ فیصلہ دیا گیا ہے وہ تھوڑا سا عجیب ہے, سمجھ سے باہر ہے کہ یہ کہہ دینا کہ حجاب جو ہے وہ اسلام میں بنیادی چیز نہیں ہے. ظاہراً یہ کورٹ کا کام نہیں ہے کہ جو یہ طے کرے کہ کون سی چیز کس مذہب کی بنیادی چیز ہے اور کس مذہب کی بنیادی چیز نہیں ہے. اس مسئلے میں جو لوگ اسلام سے متعلق اس چیز کا علم رکھتے تھے, آپ ان سے گفتگو کرتے اور ان سے بات کرنے کے بعد, اچھا یہ بھی دلیل نہیں ہو سکتی ہے کہ مسلمان عورتیں حجاب نہیں پہنتی ہیں اس لیے بنیادی چیز نہیں, ورنہ دنیا کا کوئی ایسا مذہب نہیں ہے کہ جس کے ماننے والے کسی قانون کو نہ توڑتے. تو کیا جو قانون ٹوٹے گا اس کو ہم مذہب سے باہر نکال دیں گے؟ ایسا ہو سکتا ہے؟ افراد کی بنیاد پہ, مذہب کو فالو کرنے والوں کی بنیاد پہ مذہب نہیں طے ہوتا, مذہب کے رولز کی بنیاد پہ فالو کرنے والے طے ہوتے ہیں کہ کتنے پرسنٹ یہ فالو کر رہے ہیں. عجیب بات ہے کہ ہم لوگ الٹا جاتے ہیں جس راستے سے آنا چاہیے. لہذا ہماری پھر یہ گزارش ہے کہ جو صحیح انفارمیشن ہے, صحیح اطلاعات ہے, وہ حاصل کی جائیں اور ان صحیح اطلاعات کی بنیاد پہ فیصلہ ہو. اگر صحیح اطلاعات کی بنیاد پہ آزادانہ فیصلہ ہوگا تو ہمیں یقین ہے کہ فیصلہ بھی صحیح ہوگا, اس میں کوئی بھی پرابلم یا مشکل پیش نہیں آئے گی. باقی جو دوسرے بہت سارے مسائل ہیں, مذہبی رنگ, یہ ساری چیزیں, اس پہ اس سے پہلے گفتگو ہو چکی ہے, مزید گفتگو کی ضرورت نہیں ہے. آخری چیز البتہ وقت کے اعتبار سے, جس فلم کی ظاہراً اس سے پہلے بھی ہم لوگوں نے گفتگو کی تھی, دا کشمیر فائلز ریلیز ہو گئی, لوگوں نے دیکھنا بھی شروع کیا اور اس کے اثرات بھی سامنے آنے لگے. موقع نہیں ملا کہ اس کو دیکھے, ظاہراً عموماً حوصلہ بھی نہیں ہوتا ہے بیٹھ کے دیکھنے کا, لیکن جن لوگوں نے دیکھا ہے یا جو اس کی معلومات فراہم کی ہے جن لوگوں نے, اس کے اعتبار سے جو بات سامنے آئی ہے وہ یہ کہ بہت زیادہ حقائق پہ مبنی یہ فلم نہیں ہے, جس کی مثال خود انڈین فورس کے روی کھنہ کی وائف کی خود اپنی بات ہے کہ جو کہ ایک ویڈیو کلپ کی شکل میں چل رہی ہے, جو اس بات کا دعویٰ کرتی ہیں کہ ان کے ہسبینڈ سے متعلق جو چیزیں دکھائی گئی ہیں وہ حقیقت پہ مبنی نہیں ہیں, صحیح نہیں ہیں. اور بھی بعض لوگوں کا ایسا کہنا ہے کہ بہت ساری چیزیں ہیں کہ جو اس میں غلط دکھائی گئی ہیں. دوسرے اعتبار سے کہ کیا ہوا صحیح یا غلط, وہ جو دکھایا وہ اپنے بیس پہ, فلم بنانے والوں نے اس کا پس منظر اصلا نہیں دکھایا. پس منظر یہ کہ اس زمانے میں پولیٹیکل پارٹیز کون سی تھیں حکومت میں, اس وقت پرائم منسٹر کون تھا, اس ٹائم سی ایم کون تھا, اس ٹائم گورنر کون تھا. اگر پولیٹیکل پارٹیز پاور میں وہ تھیں کہ جو آج ہندوتو کا دم بھر رہی ہیں, تو پھر ان ساری چیزوں کے پیچھے علت کون بنا, سبب کون بنا؟ لہذا اگر ان ساری چیزوں کو دیکھا جائے اور ان ساری چیزوں کی بنیاد پہ فیصلہ لیا جائے تو ایسا لگتا ہے کہ یہ فلم بنائی اس مقصد سے ہے کہ لوگوں کے جذبات کو ابھارا جائے, لوگوں کو جنگ کی طرف لے کے جایا جائے, لوگوں کو قتل عام کی طرف لے کے جایا جائے. یہ خود ایک طرح کا آتنکواد ہے, لوگوں کے ذہنوں میں نفرتیں پیدا کرنا, لوگوں کو آپس میں فساد پہ لے کے آنا, لوگوں کے درمیان اختلاف پیدا کرنا, یہ کون سی اچھی چیز ہے؟ یہ ملک کو بربادی کی طرف لے کے جا رہی ہے. یہ ہم نے بارہا عرض کیا کہ جب بھی کوئی رائٹ ہوگا تو ایسا نہیں ہوتا ہے کہ ایک طرفہ ہوتا ہے, دونوں طرف سے ہوتا ہے اور دونوں طرف کے لوگ مارے جاتے ہیں. چاہے کوئی مارا جائے, نقصان ہمارے ملک کا ہے. لہٰذا اگر کوئی یہ اس طرح کی باتیں کر کے یہ ہمدردی دکھانا چاہتا ہے کہ مثلا کسی ایک مذہب کا ہمدرد ہے, تو وہ جھوٹ بول رہا ہے, غلط فہمی پیدا کر رہا ہے. کسی کو بھی اگر کوئی لڑائی کے لیے اکساتا ہے تو لڑائی جب ہوگی دونوں کا نقصان ہوگا, لہٰذا وہ دونوں میں سے کسی کا بھی ہمدرد نہیں ہے, کسی کا بھی دوست نہیں ہے. لہٰذا یہ فلم جس اعتبار سے ہمارے ملک کو لے کے جا رہی ہے, ہمارے ملک اور اس کے عوام کے لیے نقصان دہ ہے,
कि जो कि हमारे मुल्क और आवाम को एक बहुत बुरी आग की तरफ ले, अल्लाह ना करे कि ऐसा हो, लेकिन जो वीडियोस जो बातें सामने आ रही हैं वो दिखा रही हैं कि एक बहुत बुरी आग की तरफ लेके जा रही है। ये अफराद फिल्म बना के और पैसा कमा के अपने घरों में बैठ जाएंगे, लेकिन रोड पर जो पब्लिक है उसको इन मसाइल को फेस करना पड़ेगा, जो उसके लिए यकीनन नुकसानदेह, और फिर कुल मिला के उसका असर मुल्क पे पड़ता है कि जो यकीनन मुल्क के लिए नुकसानदेह। जो लोग इस बात को पेश कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि बहुत अच्छी फिल्म है, फलां है फलां है, ये वो लोग हैं जिनको ना हकीकत का इल्म है कि क्या हुआ और ना इसका एहसास है कि इसकी बुनियाद पर क्या होगा, लिहाजा वो बेवकूफ़ किस्म के भी हैं और जाहिल किस्म के भी हैं। हर इंसान अक्ल और बसीरत की बुनियाद पे इन चीज़ों का फ़ैसला ले तो इसमें सरासर नुकसान नज़र आएगा। आखिर में बारगाह परवरदिगार में दुआ करते हैं कि पालने वाले हम सबको आमाले सालिहा की तौफीक इनायत फरमाए, बारे लाह आमाले कबीहा से महफूज रखें, पालने वाले हमारे गुनाहों को बख्श दे, बारे लाह हमारे मरहूमीन को बख्श दे, पालने वाले इस्लाम और मुस्लिमीन की हिफाजत फरमाए, बारे लाह दुश्मनान इस्लाम को नीस्तो नाबूद कर दे, बारे लाह हमारे उलमा का साया हमारे सरों पे बाकी रखे, बारे लाह रहबर और मराज को तूल उम्र इनायत फरमाए, बारे लाह हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमाए, हमें उनके आवान अंसार में शरीक होने की तौफीक इनायत फरमाए। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुल हुवल्लाहु अहद, अल्लाहुस्समद, लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद।